तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बादशाह गेमर। और आज हम खेल रहे हैं माइनक्राफ्ट। आज हमारा दूसरा पार्ट चालू हो रहा है, तो चलो शुरू करते हैं घर बनाने का प्रोसेस। तो आप देख रहे हो कि मेरे प्लैंक कम पड़ गए, मुझे थोड़े प्लैंक चाहिए अभी और लगता है जाना पड़ेगा। तो आ जाए इधर, एक्स है, एक है, थोड़ी इधर, ये इधर लो, इधर इधर रखो। चलो थोड़ा थोड़ी भी एक्स बना देते, एक्स बना देते। अरे वर्ड्स का ही तो यूज़ कर रहे थे। ये इधर से इधर, इधर से इधर, थोड़ी तो ये दो बन गई। इसको इधर, इसको इधर, इसको इधर, एक इधर, एक अंदर जा, तो इधर, तो इधर, पक इधर, स्वाड इधर। चलो जाते वुड तोड़ के आते हैं। थोड़ा नज़दीक में कोई है? इतना दूर दूर वुड है, नज़दीक में कोई नहीं है साला। चिरकुट कोई नहीं, हो जाएगा। पूरे सैंड भी इधर ग्लास बनाने में काम आएगा। बाद में तोड़ूंगा, बाद में पक्का। थोड़ा ये नहीं, टॉर्च चाहिए रहेगी मुझे, थोड़ी टॉर्च चाहिए तो अच्छा लगेगा। थोड़े बर्च के प्रैंक भी तोड़ ही लेता हूँ। बर्च ये नीचे फ्लोरिंग और ऊपर का बर्च से ही करना है। किसे करना है? बर्च से। तो बर्च वो भी ले लूँगा, बर्च वुड भी। तोड़ो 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 तोड़ो। और कोई तो मैं कब का तोड़ रहा हूँ, मेरा खाना भी ख़त्म ही हो गया है। इतने थोड़े चलेंगे इतने। 64 का एक स्टैक है, 24 का है और 31 बर्च है, चल जाएगा इतना। कुछ थोड़े दिन चल जाएगा, उसके बाद बाकी आगे देखेंगे। चलो आगे घर बनाते हैं। अभी छत नहीं डालूंगा। छत डालूंगा तो अंदर मॉब स्पॉन हो जाएंगे, तो मॉब स्पॉन होने से अच्छा मैं नीचे का वो फ्लोरिंग चेंज कर दूंगा और बाकी का फिर देखूंगा। एक काम करूंगा, टॉर्च लेने चला जाऊंगा, टॉर्च काम लगेगी। मतलब कोल लेने चला जाऊंगा, कोल अभी चाहिए ही होगा। कोल इसके बना लेते थोड़े। 64 एक स्टैक बहुत है, चल जाएगा। ये तू थोड़ा इधर आ, तो थोड़ा तू इधर आ, तो इधर जा, थर्ड ब्लॉक इधर आ, काम करना है।
इधर चलो। ये दीवार अच्छी खासी दीवार बन गई है। एक काम करता हूँ, टॉर्च लेके आता हूँ अभी। टॉर्चेस लेके आता हूँ। ये सब इधर रखो और ये सब इधर रखा। स्टिक आ गई, ये इधर आ। फटाफट एक एक्स माइन कर लेते हैं। 3x बना दी। एक ही काफ़ी है अभी, ये सिर्फ स्टोन तोड़ने हैं। थोड़ी स्टोन लेके आता हूँ, बाकी का बाद में देखेंगे। स्टोन पिकेक्स बना दूंगा, और स्टोन पिकेक्स से अच्छा रहेगा। स्टोन पिकेक्स फटाफट स्टोन पिकेक्स बना लेते हैं। बस कोल मिल जाए ना तो अच्छा रहेगा थोड़ा, कि कोल से काफ़ी बहुत कम हो जाते हैं। भाई जल्दी चल। एक काम करता हूँ, ये मेरा पीछे का दरवाज़ा, यहाँ से अक्सर मुझे पीछे पीछे आना है, तो यहाँ से आऊँगा। बराबर, ये मेरा पीछे का रास्ता हो गया। आपसे जरा एक खोल भाई, एक दो चलेगी अभी, बाकी का स्टोन अंदर। शॉर्ट ये इधर सही है, तो इधर आ जा। 12 स्टिक लेके जाता हूँ, 12 स्टिक काम आएगी बाद में। तो पीछे का दरवाज़ा किधर है? यहाँ से चलो, यहाँ से अंदर घुसो सीधा। कोल मिल जा। कोल ही नहीं, इधर पानी है, कोल नहीं है। सिर्फ पहले पानी ब्लॉक करो, पानी जाए चला गया। थोड़ी ब्राइटनेस बढ़ाता हूँ, पानी गया, ये अच्छा हुआ। आयरन इधर है। कोल चाहिए, कोल मिल जा। कोल एक बार मिल जाए तो अच्छा लगेगा थोड़ा बहुत। कोल किधर मिलेगा? एक कोल है, ये क्या है? कोल है। रुको फटाफट मुझे इधर। अरे टॉर्चेस अच्छे सारे ऊपर लगती है, टॉर्चेस लगाने दो। दिख गया क्या ये रहा यहाँ पे ऐसा। यहाँ एक लग जा, बस। कोल आ रहा है तो टेंशन नहीं है। कोल चाहिए अपन को, घर चलाने के लिए कोल चाहिए तो चाहिए। कोल भी काफ़ी कुछ। इधर एक और इधर काफ़ी कोल है। काफ़ी कोल तो काफ़ी मिल गया। थोड़े स्टोन भी ले लेता हूँ, स्टोन चाहिए, फर्नेस बनाऊंगा इससे। फर्नेस से अच्छा रहेगा। फर्नेस
काफ़ी कोल मिल गया, थोड़ा आयरन ले लेते हैं। 2 ब्लॉक नहीं, इतना भी चलेगा। कोल मिल गया ना, मेन मोटिव था कोल चाहिए। और बारिश भी चालू हो गई है बस। अरे बस, अभी मेन मोटिव है कोल चाहिए था, कोल हम लेके आ गए बराबर। कोल मिल गया। अब कोल से इधर से प्लैंक लो थोड़े, और प्लैंक से बनाओ एक चेस्ट की जगह कम पड़ेगी अब थोड़ी, तो ये चेस्ट का लार्ज चेस्ट कर देते हैं। कोल इधर जा, तो इधर है, पिकेक्स इधर आ जा, ये थोड़ा तुम्हारा काम है बाद में। एक यहाँ से थोड़े ऐसे वुड ले लेने के, और वुड से एक बनाने का कैंप फायर, और थोड़ी बहुत टॉर्चेस। अभी तो 22 टॉर्च बहुत है। कैंप फायर क्या काम आएगा कि तुम लोग को खाना पकाना है, तो उसके लिए ज़्यादा कोल वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। जितना कम कोल वेस्ट होगा उतना अच्छा हमारे लिए। तो कैंप फायर लगाऊंगा मैं इधर में लगाऊंगा कैंप फायर। ये देखो मस्त उजाला आ रहा है। इस बाकी के कोल को रखो अंदर, इसको रखो इधर, तो इधर जा, और टॉर्चेस थोड़ी लगा देते हैं। टॉर्चेस एक इधर, एक इधर, और एक इधर। Another one. इतने काफी। Another one. इधर आ जाएगी। Another one. Another one. ये अपने हैं Another 4 one. ब्लॉक से, ये 4 ब्लॉक And another one. Another one. इधर आ जा, एक इधर Another one. बराबर। Another one. एक इधर आ जाएगी। Another one. ऊपर नहीं चाहिए। Another one. इतने ऊपर And another बोला, one. इतने ऊपर मैं नहीं जाने वाला। Another one. बाकी की बात। Another one. Another one. एक इधर आ जा, Another one. Another one. इधर, And another one. इधर, Another one. Another one. इधर आ जा, Another one. और एक Another one. आखिरी में। Another one. 5 टॉर्च बचेगी, कोई नहीं। इधर जा और प्रैंक आ जाओ। फिर प्रैंक का काम चालू कर। हाँ रुको, पहले खाना लगा देते हैं। ये देखो कैंप फायर में होता क्या है कि ऐसे देखो, फर्नेस में सिर्फ एक एक चीज़ होती है। कैंप फायर में आप 1 2 3 4 चीज़ें रख सकते हैं, और वो एक साथ कुक होती है। कैंप फायर में मतलब फर्नेस में एक एक होती है, कैंप फायर में चारों चीज़ें एक साथ हो जाएगी। ये बहुत अच्छा प्रॉफिट है। मतलब कोल सिर्फ 2 वेस्ट यूज़ करने का, और जब तक कैंप फायर को हिलाओ ना तब तो वो बुझेगी नहीं। उसके बाद बारिश भी कुछ नहीं उखाड़ सकती कैंप फायर का। ये देखो बारिश में ही है। चलो ऑटोमेटिक देखो हो भी गया इतनी जल्दी। देखो तो 4 मुझे मिल भी गए। ये कौन मार रहा है मुझे? भाई मार ले मार ले भाई, मैं पीछे होके खड़ा हूं, मार ले मेरी। मतलब तू मुझे कितना मारेगा? तू बोल, मैं इधर ही रिस्पॉन होएगा, समझा क्या? तुझे मुझे जितना मारना है मार, मैं इधर ही रिस्पॉन होएगा, समझा क्या? ये बोला था ना प्रैंक कम पड़ेंगे। चल भाई जल्दी सो जाते हैं। हाँ मॉन्स्टर नहीं बना चाहिए, ये रहा सारा मॉन्स्टर।
आना आना सामने आना। चल अब तो सोने दे। चल आ सामने आ तू अब। ए चेस्ट खोल। तू अंदर जा, तू अंदर जा, तू अंदर जा। ए सोड़ा सोड़ा सोड़ा। एक सोड़ एक बाद में। सोने दे रहा अभी? कौन कौन बाहर है? आजा आजा। 1 वर्सेस 1। और कौन है? अब सो। और मॉन्स्टर है भाई, कितने मॉन्स्टर है आजू बाजू। ओ भाई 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 भाई, मेरे घर के आजू बाजू नहीं। इधर फट आके। हाँ बस एक फट। फट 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 फटना फटना। ये देखो, 1 से 2 शिकार। ए पिद्दी, ए पिद्दी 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 पिद्दी। चल पागल, मुझे मारने आया, भाई को मारने आया। अब सो। हाँ चलो अब तो सो ही जाएंगे ऑफ कोर्स। ना क्या सोने दे, छोड़ दो। बाकी घर हम बाद में ही बनाएंगे। तो ये आजू बाजू क्रीपर उनकी आवाज़ आ रही है। ओके गाइस, लाइक माय वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल एंड गुड बाय।